हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल निशी एवरग्रीन टॉपिक्स। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ नया एक टॉपिक जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। हम बात करते हैं छोटे बच्चों की जो 0 से 6 मंथ के होते हैं, यानी न्यू बोर्न बेबी। तो उनको कोल्ड बहुत जल्दी हो जाता है, कफ भी बहुत जल्दी हो जाता है। इन चीज़ों से छुटकारा मिलाने पाने के लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ होम रेमेडीज़ जो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होंगी। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपके लिए कुछ नया और अच्छा सुझाव ही लेकर आऊँ ताकि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल हो। अगर आपके बच्चों को सर्दी खांसी या बहती नाक है तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, डॉक्टरों से दवाई दिलाना पसंद करते हैं, लेकिन ये छोटे बच्चों के लिए सही नहीं है कि आप उन्हें ज़्यादा दवाई खिलाएं। लेकिन शुरुआती बीमारियों में, जैसे कि आपको बच्चे को शुरुआत में जैसे थोड़ी सी सर्दी, बहती बंद नाक या बहती नाक या कफ हो जाता है, तो आप शुरू में अपने घरेलू नुस्खे कीजिए, उनसे ही आराम लग जाता है। और अगर नहीं लगता है तो उसके बाद ही आप डॉक्टर के पास जाएं, अन्यथा आप इन्हीं घरेलू नुस्खों को करिए ताकि आपके बच्चे ज़्यादा दवाई खाने से बचें। तो चलिए हम बात करते हैं कुछ घरेलू टिप्स की जो आपके बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। तो जैसे बच्चों को खांसी हो जाती है और सीने में कफ जमा हो जाता है, बहुत ज़्यादा मलगम, और जब बच्चा सोता है तो खर खर सर सर की आवाज़ आने लगती है, उनसे निजात पाने के लिए आपको क्या कराना है, बच्चे को शहद लीजिए, तुलसी के पत्तों का रस लीजिए, 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच तुलसी के पत्तों का रस, अदरक का रस आधा चम्मच, तीनों को एक साथ मिक्स कर लीजिए। और मिक्स करने के बाद दिन में 1 या 2 ड्रॉप्स के जितना 3 या 4 बार चटाएं एक दिन में, यानी 1 या 2 बूंद आपको दिन में 3 से 4 बार चटा देनी है। उससे क्या होगा, खांसी भी सही रहेगी और जो आपके बच्चे गले में या छाती में कफ जमा हो जाता है वो भी उससे रिमूव हो जाएगा और आपका बच्चा बहुत ही जल्द खांसी से निजात पाएगा। तो नंबर 2 टिप्स है हमारी सरसों का तेल। सरसों का तेल सभी के घर में होता है, और आप ले लीजिए सेंधा नमक जो आप फास्ट में खाते हैं, व्रत के समय खाते हैं, उन दोनों को मिलाकर गरम कर लीजिए। और नमक को बिल्कुल आप जो है तेल में बिल्कुल मिक्स कर लीजिए, वो दिखना नहीं चाहिए। और अच्छे से जब वो घुल जाए तो उसे आप अपने जो गैस पे रखा हुआ था उसे उतार लीजिए और उसको हल्का सा ठंडा कीजिए। ठंडा करने के बाद आप बच्चे के सोते समय अपने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लीजिए, नमक वाला, वो गुनगुना सा, हल्का सा गुनगुना होना चाहिए, और अपने दोनों हाथों पर रब कर कर बच्चे के सीने और बैक पर लगा दीजिए, यानी चेस्ट और बैक पर लगा दीजिए, और बच्चा आराम से चैन की सांस सो जाएगा। जो उसके गले में सरसर या खरखर की आवाज़ आ रही थी वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आपको जब तक ये ख़त्म नहीं हो जाती थोड़ा थोड़ा डेली करते रहना है। अगली टिप्स है, आप क्या करेंगे, जब बच्चे को सर्दी या जुकाम हो जाती है और गर्मी का मौसम है तो बच्चे को आप फैन के जस्ट नीचे नहीं रखना है, आपको बच्चे को साइड में सुलाना है। उससे क्या होगा, आपके बच्चे को आसानी रहेगी, जो सर्दी है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी और फैन से बढ़ेगी भी नहीं और बच्चे को गर्मी भी नहीं लगेगी। आप थोड़ा सा फैन के नीचे से हटाकर साइड में बच्चे को सुला सकते हैं। आप चाहें तो बेबी विक्स आती है, बेबी रब विक्स, जो आप मार्केट से आप लेके आते हैं, विक्स बेबी रब, तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब बच्चे की चेस्ट और बैक पर और पैरों के तलवों पर उसकी हल्के हाथों से मसाज कर दीजिए जब बच्चा आपका सोने वाला हो, और बच्चा सो जाएगा चैन की सांस से।
लेगा सोने के बाद, और उसका जो कफ है वो भी धीरे धीरे पिघल के निकल जाएगा। तो ये थी हमारी खांसी और कफ के लिए। अब अगली टिप्स है हमारी, जो नाक बंद हो जाती है बच्चों की, उसके लिए आपको क्या करना है। तो आपको क्या करना है, लहसुन की कलियां, लहसुन की 3 से 4 कलियां लें, अजवाइन लें, दोनों को आप तवे पर भून लीजिए और उन्हें भूनने के बाद एक कपड़े में बांध लीजिए, उसकी पोटली बना दीजिए। जब आपका बच्चा सो जाता है तो उसे आपको उस पोटली को अपने बच्चे के तकिए के नीचे रख दीजिए। लहसुन और जो अजवाइन की गंध है, यानी जो उसकी स्मेल है, वो धीरे धीरे बच्चे की नाक में जाएगी और उसकी नाक आराम आराम से धीरे धीरे खुलने लगेगी। तो बच्चे की नाक इस तरह से जो ब्लॉक है वो खुल जाएगी। अगली टिप्स है हमारी, बाथरूम में जाइए और वहाँ पर गीजर चला दीजिए, या अगर गीजर नहीं है तो गर्म पानी का एक भगोना ले जाइए और बाथरूम में रख दीजिए। उसके बाद आपको उसे खुला रख देना है और बाथरूम का जो डोर है उसको बंद कर दीजिए। गर्म पानी की जो भाप है वो पूरे बाथरूम में फैल जाएगी और आप अपने बच्चे को अपने साथ ले जाइए और एक साइड में अंदर बाथरूम में खड़े हो जाइए। 10 से 15 मिनट के लिए अपने बच्चे को वहाँ पर गर्म पानी की स्टीम ऐसे ही दीजिए। वहाँ पर बस खड़ा रहना है गर्म पानी से दूर होकर, और दरवाज़ा बंद कर देना है बाथरूम का। तो आपका बच्चा जो है वो रिलैक्स फील करेगा और उसकी बहती नाक या बंद नाक है वो धीरे धीरे सही होने लगेगी, बंद नाक बिल्कुल खुल जाएगी। तो ये थी हमारी टिप्स। तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी ये टिप्स अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मैं आपके लिए अच्छी नई नई टिप्स लाती रहूं आपके और आपके बच्चों के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।